अरे वाह, इसमें तो जेली है और मुस्कान तो सो भी गई है। अच्छा मौका है, मैं फटाफट कटोरी बदल देती हूँ। चल मुस्कान, अब उठ जा। देख, मैं अब अपनी कटोरी ओपन करने जा रही हूँ। अरे बाप रे बाप, ये तो जेली निकली। वाओ। हाँ, देख मैं कितनी लकी हूँ, मेरे हिस्से में सबसे ज्यादा जेली आई है। अब मेरी बारी, मैं भी ओपन करती हूँ अपनी कटोरी। पर उससे पहले तुम बताओ, दूध पसंद है या दारू? अगर दूध पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में लिखो जय माता दी। ओह माय गॉड मुस्कान, इसमें तो महंगा वाला बड़ा जेली है। तू तो मुझसे भी ज्यादा